नमस्कार दोस्तों, मैं सागर चैनल में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इंग्लिश की बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में क्या आपको मिल रहा है। इस वीडियो में हम आपको जी का उच्चारण बताने जा रहे हैं। जी के उच्चारण होते हैं ग और ज। कब ग होता है, कब ज होता है, ये देखिए। रूल दिए हैं, जी का प्रमुख उच्चारण तो ग है, लेकिन यदि जी के आगे ई यानी जी के आगे ई दिया हो तो प्राय ज से उच्चारित किया जाता है। जैसे लिखे हैं गन। अब यहाँ पर जी का उच्चारण क्या हो गया? ग हो गया। फिर यहाँ लिखे हैं गेट। जी के आगे क्या दिया? ए दिया, तो गेट हो गया। तो जी का उच्चारण ज हो गया। फिर लिखे हैं पेज। अब जी के आगे क्या दिया है? ई दिया है, तो यहाँ पर जी का उच्चारण क्या हो गया? ज। फिर इसी प्रकार जनरल दिए हैं, जी के आगे क्या दे दिए? ई, तो इस जी का उच्चारण ज हो गया। फिर यहाँ लिखे हैं जर्म मीन्स कीटाणु। जी के आगे ई दिया है, तो जी का उच्चारण क्या हो गया? ज हो गया। फिर लिखे हैं पीजन। देखिए जी के आगे ई दिया है, तो जी का उच्चारण ज हो गया। अब ये कन्फर्म हो गया कि कब आप जी का उच्चारण ज करेंगे। इसी प्रकार यस के उच्चारण में देखिए, यस के प्रमुख उच्चारण ज भी होता है, स भी होता है और सलीफा वाला स भी होता है। रूल दिए हैं, यदि किसी शब्द के अंत में बी ई, जी, डबल जी, जी ई, ओ ई, आई ई, डबल ई, वाई आदि वर्ड दिया हो तो इनके आगे लगे यस का उच्चारण ज होता है। अब लिखे हैं ट्राइब्स। अब देखिए बी दिया है, बी इसमें भी दिया है, तो बी के बाद यस दिया है, तो इस यस का उच्चारण क्या हो गया? ज हो गया। मीन्स जातियाँ। एग्ज, देखिए डबल जी है और उसके बाद यस दिया है, यहाँ पर भी देखिए डबल जी है, तो इस यस का उच्चारण क्या हो गया? ज। हीरोज, देखिए ओई इसमें भी है और इसमें भी है और यस लगा है, इस यस का उच्चारण क्या हो गया? ज हो गया। और रूपीज, डबल ई दिया है, इस नियम में भी देखिए डबल ई दिया है और इसके बाद यस जोड़ रहा है, तो इस यस का उच्चारण क्या होगा? ज होगा। फिर यहाँ लिखे हैं बॉयज। अब देखिए वाई है, वाई के आगे यस दिया है, तो इस यस का उच्चारण ज हो गया। आर्मीज, आई ई दिया है, इसके बाद यस दिया है, तो इस यस का उच्चारण क्या होगा? ज होगा। सेनाएं। अगला देखिए नियम, यदि किसी शब्द के अंत में यफ, पी, पी ई, टी ई आदि वर्ण हो तो यस का उच्चारण स होता है। देखिए जैसे लिखे हैं रूप्स। अब देखिए इसमें यफ दिया है, यफ के बाद यस आया है, तो इस यस का उच्चारण जो है स हो जाएगा। कैप्स, पी दिया है, देखिए यहाँ पी भी है, पी के बाद यस आ रहा है, तो इस यस का उच्चारण स हो गया। काइट्स, टी ई दिया है, इसमें भी देखिए टी ई है, इसके बाद यस दिया है, तो इस यस का उच्चारण जो है स होता है। फिर रोप्स, पी ई दिया है, यहाँ भी देखिए नियम में पी ई है, उसके बाद यस दिया है, तो इस यस का उच्चारण स होता है। यदि किसी शब्द में यस या डबल यस के आगे आई ए, आई ओ एन आदि वर्ड दिया हो तो यस का उच्चारण स होता है। जैसे यहाँ लिखे हैं रसिया। अब इसमें देखिए डबल यस है, अब डबल यस के आगे आई ए दिया है, तो इसका उच्चारण जो है बड़ा स होगा। यहाँ देखिए बड़ा स है। रसिया माने रूस। एशिया, यहाँ भी देखिए आई ए दिया है, यहाँ भी देखिए
बड़ा सा हो गया है। धन्यवाद दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो को ज़रूर आप लाइक करिएगा। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।